मेरी रसोई में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। आज मैं आपको बहुत ही हेल्दी स्नैक्स आइटम बताने वाली हूँ जो कि बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा प्रोटीन से भरपूर होता है। ये सोयाबीन है फ्रेंड्स। ये हमारे बच्चों के लिए और बड़ों के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। तो चलिए देखिए, हमारे बच्चे जो हैं इसे खाने में बहुत ही आनाकानी करते हैं, लेकिन इसे एक स्नैक्स आइटम हम बना के बच्चों को दे तो वह इसे बहुत ही शौक से खा लेंगे। मेरे बच्चों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद है। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर देखें और आप भी अपने बच्चों के लिए इस रेसिपी को बनाएं। आप भी खाएं और अपने बड़ों को और बच्चों को भी खिलाएं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप मेरे इस रेसिपी के वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप कोई कमेंट करना चाहते हैं, कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो सुझाव कमेंट बॉक्स में दें। मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। तो चलिए हम सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को जरूर क्लिक कीजिए। मैंने यहाँ 250 ग्राम के करीबन सोया चंक्स ले लिए हैं। इन सोया चंक्स को हम 10 मिनट के लिए पानी में भिगो देंगे। मैंने इन्हें पानी में भिगो दिया है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। मैंने पानी में आधा चम्मच के करीबन नमक डाल दिया है, जिससे कि इनमें नमक का हल्का सा टेस्ट हो जाए। इन्हें 10 से 15 मिनट के लिए पानी में भिगे रहने देंगे, जिससे कि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। जब तक ये पानी में सोक होते हैं तब तक हम मैरिनेशन की तैयारी करते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ दही ले लिया है। यह आधा कटोरी करीबन दही है। थोड़ी सी लहसुन ले ली है, वो इस पहले दही में हम ऐड कर लेंगे। यहाँ मैंने ड्राई गार्लिक पाउडर लिया है, वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे। सरसों का तेल ऐड करेंगे इसमें। 1 चम्मच के करीबन सरसों का तेल इसमें ऐड कर लेंगे। सरसों के तेल से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। 1 चम्मच के करीबन लाल मिर्ची ऐड करेंगे। आधा चम्मच तंदूरी मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास तंदूरी मसाला ना हो तो आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। 1/4 चम्मच हम इसमें हल्दी डालेंगे। आधी चम्मच काली मिर्ची डालेंगे। आधा चम्मच काला नमक। आधा चम्मच सफेद नमक। 1 चम्मच के करीबन मैंने यहाँ बेसन को बिल्कुल सूखा भून लिया है बिना ऑयल के, वो इसमें ऐड कर लेंगे। बिल्कुल धीमी आंच पे भूनना है फ्रेंड। 5 से 10 मिनट तक भूनेंगे और इसमें वो मिक्स कर देंगे। इसमें आधा चम्मच के करीबन रेड फूड कलर डाल देंगे। फ्रेंड्स, इसमें आधा चम्मच की करीबन नींबू का रस डाल देंगे, जो कि इसमें थोड़ा सा खट्टा सा अच्छा सा फ्लेवर आएगा। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। मैं इनका पानी जो है हाथों की सहायता से निचोड़ लूंगी। अच्छे से इसका पानी जो है बिल्कुल निचोड़ लेना है। रखती जाऊंगी मैं इस तरह। मैंने यहाँ सारे सोया चंक्स को पानी में से निकाल दिया है और इसके पानी को हम फेंकेंगे नहीं। मैंने इसे एक ग्लास में स्टोर कर लिया है। आप इसे आटा लगाने में यूज़ कर सकते हैं या किसी भी सब्जी को बनाने में यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होता है। अब हम मैरिनेशन में जो हमारे सोया चंक्स है वो ऐड कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे आधे घंटे तक कवर करके ढक कर रख देंगे, जिससे कि हमारा जो इसमें मैरिनेशन है वो अंदर तक चू हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, सारे चंक्स को मैंने अच्छे से दही के मिक्सचर में मिक्स कर लिया है। अब इसे हम ढक्कन लगाकर आधे घंटे तक रख देंगे, जिससे कि हमारा मसाला पूरे अच्छे से सेट हो जाए। आधा घंटा हो चुका है और हमारा जो है मैरिनेट हो चुका है। अब इसे मैं माइक्रोवेव की जो प्लेट मिलती है उसमें ट्रांसफ़र कर दूंगी। अगर आपके पास ये प्लेट नहीं हो तो आप नॉर्मल प्लेट, कोई भी एल्युमिनियम की प्लेट लेके उसके ऊपर फॉइल पेपर
से उसे बिल्कुल अच्छे से कवर करके उसके ऊपर भी इसे कर सकते हैं, या आप नॉन स्टिक पैन में भी इसे ग्रिल कर सकते हैं। मैं आज आपको इसे माइक्रोवेव में ग्रिल करना बताऊंगी। इसे मैंने सारा इस प्लेट में ट्रांसफर कर दिया है। इसे अच्छे से फैला लेंगे। अब इसे हम माइक्रोवेव में रख देंगे। इसे मैंने माइक्रोवेव में हाई रैक पे रख दिया है। अब इसे हम ग्रिल कर लेंगे 10 मिनट तक। वाह, देखिए कितना मस्त कलर आया है। 10 मिनट के बाद मैंने इसे माइक्रोवेव में से बाहर निकाल दिया है और ये हमारे बनकर जो बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। इसे अब मैंने यहाँ ग्रीन प्याज ले लिया है, हरा प्याज है। इससे हम इसे गार्निश करेंगे। आप चाहें तो इसे हरे धनिया से भी गार्निश कर सकते हैं, या फिर हरे प्याज से भी गार्निश कर सकते हैं। जो भी आपके पास अवेलेबल हो आप उससे इसे गार्निश कर सकते हैं।